ये है कुछ अनसुलझी कहानियाँ। 2001 में दिल्ली में लोगों के घरों में एक अजीब सा जानवर घुस रहा था और लोगों को डरा रहा था। ये करीब 5 फुट लंबा था और बंदर जैसा दिखता था। इसने 60 लोगों को घायल कर दिया था और 3 लोग उससे बचने के चक्कर में फिसलकर नीचे गिर के ऊपर पहुंच गए। लोग रात में डंडा लेकर निकलने लगे पर उसकी कोई भी फोटो नहीं है और 2 हफ्तों बाद वो दिखना बंद हो गया। डॉक्टर्स का मानना है दिल्ली में ज्यादा गर्मी होने की वजह से लोगों को ये भ्रम हो गया था। ओहायो में एक आदमी लोगों की कार पर हल्का होकर उन्हें डरा रहा था। वो रात को आता था और कारों पे अपनी निशानी छोड़कर चला जाता था। उसने 19 से ज्यादा कारों को अपना निशाना बनाया और एक गाड़ी को तो 8 बार लपेट लिया। तो इसी गाड़ी के मालिक ने कैमरा लगाया जिसमें वो पीले हाथों पकड़ा गया पर पुलिस आज तक उसे पकड़ नहीं पाई।